Hello students and welcome to my channel. Now, before we go over to your chapter number 11 past tense, I would request you to see my chapter number 10 video, which is on present tense, where I have given an introduction to what are tenses and how to identify tenses. इस चैप्टर को या इस वीडियो को देखने से पहले आप कृपया करके चैप्टर नंबर 10 का वीडियो देखिए, जो कि हमारा प्रेजेंट टेंस का चैप्टर है। उस चैप्टर में मैंने टेंस क्या है और किस आधार पर बनता है, कैसे बनता है, वो अच्छे से समझाया है। अब हम करेंगे आपका पास्ट टेंस। इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे usage of verbs in past tense, identification and usage of different types of past tense, which are your simple past tense, past continuous tense and past perfect tense. In the previous video, I had explained to you that every sentence needs to have a subject and a verb. The verb will decide the time of action taking place, which will tell us the tense of the sentence. So, हर वाक्य का एक सब्जेक्ट होता है और एक वर्ब होता है, जो कि हमें बताएगा किस टाइम पे वो एक्शन हुआ है, और उस टाइम के बेसिस पर हम अपना टेंस को आधार कर सकते हैं, और किस टाइम पे ये एक्शन हो रहा है वो हमें बताएगा कि सेंटेंस कौन से टेंस में है। Now, something which has already happened in the past, जो हो चुका है, उसे हम past tense बोलते हैं। इस chapter में हम तीन तरह के tenses पढ़ेंगे, simple past tense, past continuous tense and past perfect tense. Now, read the passage which is given here. My granny was like a little girl. She loved eating mangoes and liked wearing pearls. Granny gave me a rupee every day. When I faced a problem, she made way. She told me stories of the stars and the moon. Memories of granny are with me, and so is her shining silver spoon. Now, all these highlighted words in red, can you know what is similar to all of them? They are all in past tense. Ye sare jo red mein hai, aapke verbs hai, action words hai, ye sab past tense mein hai. Was, love, liked, gave, faced, made and told, ये सब आपके past tense में है। ये verbs जो है weekly form में है। The poem given above shows verbs in the past tense. Past tense expresses any action or activity that has happened in the past. जो हो चुका है वो आपका past tense express करता है, वो action को या activity को। Now, what is simple past tense? Simple past tense shows an action that started and ended in time before now. Now students, all these highlighted sentences you have to pay attention to understand clearly. Simple past tense shows an action that started and ended in time before now. Abhi nahi, wo pehle shuru hoke khatam bhi ho chuka. Abhi nahi, pehle. That means in the past. Now, see the example. पायल curled her hair for the party. पहले हम example को अच्छे से समझेंगे। हर sentence में हमने क्या बोला? एक subject होना चाहिए, एक verb होना चाहिए और एक object होना चाहिए। तो ये पहला sentence, पायल curled her hair for the party, में हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? हम पायल के बारे में बात कर रहे हैं। We are talking about पायल, who is a subject here. What is पायल doing? She is doing some action. She is curling her hair. So, पायल curled her hair. या ये जो curling का action है, वो किस पे हो रहा है? वो उसके बालों पर हो रहा है. On a hair. So, the hair is the object. Now, पायल curled. अब V1 form है curl. And जहां पर भी V1 form में ED जुड़ जाता है, वो V3 form हो जाता है. तो हमारा curl हो गया curled. And ये past form कहलाता है verb curl का. Curl का past form हो जाता है curled. So, she cooked food, cleaned the house and washed the dishes. अब, इसमें हम पहला चीज क्या identify करेंगे? किसके बारे में बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं she के बारे में. She is your subject. उसने क्या actions किए? यहाँ पे तीन actions किए उसने. एक तो cook किया, दूसरा clean किया and तीसरा wash किया. किस किस चीजों पे ये actions हो रहे हैं? ये हमारे objects हुए. उसने फूड को कुक किया तो फूड हमारा ऑब्जेक्ट हुआ.
उसने घर को क्लीन किया, सो हाउस इज योर सेकेंड ऑब्जेक्ट. शी वॉश्ड द डिशेज, सो डिशेज आर योर थर्ड ऑब्जेक्ट. सो वी हैव आइडेंटिफाइड द सब्जेक्ट, द वर्ब एंड द ऑब्जेक्ट हियर. ओके, नाउ सो फॉर्मूला फॉर सिंपल पास्ट टेंस आपका क्या है? सब्जेक्ट प्लस वी टू फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट. नाउ वी टू इज द पास्ट टेंस फॉर्म ऑफ द वर्ब क्रिएटेड बाय यूजिंग ईडी. ईडी हम जब वी वन फॉर्म में जोड़ेंगे तो हमें मिलेगा वी टू फॉर्म, जो कि हमारा पास्ट टेंस है. नाउ वर्कशीट वन करेंगे बेस्ड ऑन फिल इन द ब्लैंक्स विद द वर्ब्स इन द सिंपल पास्ट टेंस. सिंपल पास्ट टेंस का हमारा क्या फॉर्मूला है? सब्जेक्ट प्लस वी टू फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट. नाउ मिसेस रॉय डैश द स्ट्रे डॉग्स, यहाँ पर वी वन फॉर्म है फीड. सो फीड का पास्ट टेंस क्या है? फेड. ठीक है, सो सब्जेक्ट इज मिसेस रॉय फॉलोड बाई वी टू फॉर्म फेड. एंड किसके ऊपर एक्शन हो रहा है? किनको खाना खिला रही है? स्ट्रे डॉग्स. सो स्ट्रे डॉग्स आपका ऑब्जेक्ट हुआ. सो कैन यू आइडेंटिफाई द सेंटेंस लाइक दैट? सब्जेक्ट फॉलोड बाई वी टू फॉर्म फॉलोड बाई ऑब्जेक्ट. सेकेंड वाला देखेंगे, द क्लासमेट्स डैश आर्ग्यू विथ ईच अदर. हमें इसको सिंपल पास्ट टेंस में करना है. पहला हम क्या देखेंगे? आर्ग्यू देखेंगे, जो वी वन फॉर्म ऑफ द वर्ब है. वी वन फॉर्म मतलब बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब. इसको हम वी टू फॉर्म कैसे करेंगे? जब हम डी एड करेंगे इसमें. सो आर्ग्यू बन जाता है आर्ग्यूड एंड सब्जेक्ट क्लासमेट्स फॉलोड बाई वी टू फॉर्म फॉलोड बाई ऑब्जेक्ट ईच अदर. ठीक है, थर्ड, माई मदर इन्वाइट हर फ्रेंड्स फॉर अ पोएट्री अप्रिसिएशन सेशन. इन्वाइट वी वन फॉर्म, उसका वी टू फॉर्म हो जाता है डी एड करके इन्वाइटेड. सब्जेक्ट इज मदर, सो द सेंटेंस इज सब्जेक्ट मदर फॉलोड बाई वी टू फॉर्म इन्वाइटेड फॉलोड बाई फ्रेंड्स एंड द रिमेनिंग पार्ट ऑफ द सेंटेंस. ऑब्जेक्ट हमारा फ्रेंड्स है. फोर्थ, इलेक्ट्रिशियन रिपेयर द टोस्टर आफ्टर वी पे हिम अ लॉट ऑफ मनी. रिपेयर आपका वी वन फॉर्म है, जो कि वी टू फॉर्म में ईडी लगने पर रिपेयर हो जाता है. एंड पे का हो जाता है पेड. सो द इलेक्ट्रिशियन सब्जेक्ट, उसने क्या रिपेयर किया? ऑब्जेक्ट क्या है? टोस्टर. आफ्टर वी पेड हिम अ लॉट ऑफ मनी, हमने उसको क्या ऑब्जेक्ट दिया? मनी दिया. सो द सब्जेक्ट फॉलोड बाई वी टू फॉर्म फॉलोड बाई ऑब्जेक्ट. इलेक्ट्रिशियन सब्जेक्ट रिपेयर्ड वी टू फॉर्म एंड टोस्टर इज योर ऑब्जेक्ट. सिमिलरली वी अगेन इन द सेकेंड पार्ट ऑफ द सेंटेंस, वी इज योर सब्जेक्ट फॉलोड बाई पेड विच इज वी टू फॉर्म ऑफ द वर्ब पे एंड अ लॉट ऑफ मनी इज योर ऑब्जेक्ट. फिफ्थ, द मैन डिस्गाइज हिमसेल्फ एज अ पुलिस मैन. मैन किसके बारे में हम बात कर रहे हैं? मैन के बारे में. डिस्गाइज जो आपका वी वन फॉर्म है, डी ज्वाइन करके डिस्गाइज हो जाता है वी टू फॉर्म एंड पुलिस मैन इज योर ऑब्जेक्ट. सोम्या लव ब्यूटिफुल फ्लावर्स, किसके बारे में बात कर रहे हैं? सोम्या के बारे में बात कर रहे हैं. एंड हमको पास्ट टेंस में करना है तो लव हो जाता है लव्ड एंड ऑब्जेक्ट इज योर फ्लावर्स. सो सोम्या लव्ड ब्यूटिफुल फ्लावर्स. नाउ वी विल गो ओवर टू पास्ट कंटिन्यूअस टेंस. नाउ स्टूडेंट्स, व्हेनेवर द वर्ड कंटिन्यूअस कम्स, यू हैव टू रिमेंबर दैट द वर्ब इज ऑलवेज एडेड विद आई एन जी. तो आपका जो वी वन फॉर्म है वो हमेशा उसमें ऐड होगा आई एन जी. कब? जब भी आपका कंटिन्यूअस टेंस होता है, चाहे वो प्रेजेंट टेंस में हो, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में हो, या पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में हो, या फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस में हो, जहां पर भी वर्ड कंटिन्यूअस आएगा उसमें आप वी वन फॉर्म में आई एन जी एड करेंगे. पास्ट कंटिन्यूअस टेंस शोज एन एक्शन दैट वॉज इन कंटिन्यूटी एट अ सर्टन टाइम इन द पास्ट. Often it is used to set a context for another activity. Examples: they were drinking tea when the doorbell rang. Now, you have to know what is the formula of past continuous tense. यहाँ पर देखिए yellow highlighted में subject plus was या were plus v1 plus ing plus object. Now, they were drinking tea when the doorbell rang. So, what is the subject? They. Now, they, the subject will be followed by either was या were. ये किसके ऊपर डिपेंड करता है? ये हमारा सब्जेक्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि हमारा सब्जेक्ट जो है वो क्या सिंगुलर है या प्लूरल है. अगर आपका सब्जेक्ट प्लूरल है तो were होगा. So, they, subject followed by were, followed by v1 form, जो drink होगा उसमें ing add करके drinking हो जाता है. क्यों? क्योंकि continuous tense है.
followed by object जो है T है, ठीक है. So this is how your first example is explained. Always write the formula first. अगर past continuous tense दिया है, ये जो येलो में हाईलाइटेड है ये फॉर्मूला आप लिखेंगे, उसके बेसिस पर आप ये सेंटेंस को समझ सकते हैं. वैसे ये सेकेंड वाला देखिए, आई वॉज वॉचिंग स्टार वॉर्स एट 8 PM. आई इज योर सब्जेक्ट. वॉज क्यों है? क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट आई है, सो इट विल बी फॉलोड बाई वॉज. ये आपका फॉर्मूला में वॉज या वर्ब एक लगेगा, वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा? आपका सब्जेक्ट के ऊपर. क्या चीज सब्जेक्ट का, क्या वो सिंगुलर है या प्लूरल है? अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो इट विल बी फॉलोड बाय वॉज. अगर आपका सब्जेक्ट प्लूरल है, इट विल बी फॉलोड बाय वर. सो आई वॉज वॉचिंग, आई एन जी जुड़ गया वॉच में, स्टार वॉज, स्टार वॉज आपका ऑब्जेक्ट है एट 8 PM. सो नाउ लेट अस डू योर वर्कशीट टू फिल इन द ब्लैंक्स विद द वर्ब्स इन द पास्ट कंटिन्यूअस टेंस. फर्स्ट, वी complete our maths project when the principal called us. We is the subject plural, so were लगेगा. ये formula को देखिए, formula को देख के आप कर सकते हैं. We subject followed by were, क्योंकि ये plural है. Complete हो जाता है we one plus ing, completing our maths project. Maths project is your object. Second, the spectators cheer when India scored a goal. Spectators subject followed by were. Why were? Because spectators plural subject. Cheering, because ing होता है continuous tense में. When India scored a goal, ये हमारा object हुआ. Everyone was applauding the boy who rescued the drowning child. आपका subject जो है everyone है, ठीक है. Now everyone, ये यहाँ पर were नहीं लगेगा, क्योंकि everyone जो है ये आपका singular subject के तौर पे देखा जाता है. Everyone were नहीं होगा, everyone was applauding the boy who rescued the drowning child. ये I and everyone, these are two exceptions to your plural and singular subject. Next, the artists were rehearsing their parts when the lights went off. Artists is your subject, were क्योंकि artists plural है subject, rehearse हो जाता है rehearsing, their parts, parts है आपका object. So this is how you do your worksheet number 2, past continuous tense according to the formula. Jolly was arguing with her father over her pocket money allowance. Jolly singular subject, इसीलिए was. Argue बन जाता है arguing with her father. किसके साथ argue कर रही थी? Father के साथ, object. And the remaining part of the sentence. Next we will do your past perfect tense. Now, past perfect tense will show an action that took place before another action in the past. आपके action, आपके past में एक action हुआ है, उसके होने से पहले एक action हुआ है, वो आपका past perfect tense होता है. Example, I had revised all the lessons before I ate dinner. तो इसमें कितने actions हो रहे हैं? दो actions हो रहा है, एक तो dinner खाने का और दूसरा है revision करने का. तो एक एक्शन दूसरे एक्शन के होने से पहले हुआ है. क्या हुआ है? खाना खाने से पहले मैंने रिविजन कर लिया था, ठीक है. सो द फॉर्मूला इज सब्जेक्ट प्लस हैड प्लस V3 फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट. अब इस पहले सेंटेंस में आई आपका सब्जेक्ट है, एंड बिकॉज इट इज सिंगुलर सब्जेक्ट, इट विल बी फॉलोड बाय हैड. रिवाइज्ड आपका, रिवाइज का रिवाइज्ड इज द V3 फॉर्म, लेसन्स इज योर ऑब्जेक्ट. वैसे ही सेकेंड वाला सेंटेंस देखेंगे, केन हैड टेम्ड अ वाइल्ड हॉर्स इन एन एडवेंचर ट्रिप. किसके बारे में बात कर रहे हैं? केन के बारे में. सो केन सब्जेक्ट फॉलोड बाय हैड, पास्ट परफेक्ट टेंस में हैड आएगा सब्जेक्ट के बाद, प्लस V3 फॉर्म, केन का हो जाएगा टेम्ड एंड ऑब्जेक्ट आपका वाइल्ड हॉर्स है. भोलू राम हैड ब्लोन ऑल द बेलून्स बाय इवनिंग. किसके बारे में बात कर रहे हैं? भोलू राम जो हमारा सब्जेक्ट है, हैड ब्लोन बिकॉज पास्ट परफेक्ट टेंस में हैड आता है सब्जेक्ट के बाद, एंड V3 फॉर्म आएगा, ब्लोन ऑल द बेलून्स इज योर ऑब्जेक्ट. नेक्स्ट, प्रीति हैड लेबल्ड ऑल द कंटेनर्स बिफोर सेटिंग हर न्यू किचन. प्रीति सब्जेक्ट, हैड बिकॉज पास्ट परफेक्ट टेंस, लेबल का बन जाता है V3 फॉर्म, लेबल्ड, कंटेनर्स इज योर ऑब्जेक्ट. आई हैव रिटन द फॉर्मूला एंड आई हैव रिटन ऑल द सब्जेक्ट वर्ब्स एंड ऑब्जेक्ट ऑफ ऑल दीज 4 सेंटेंसेस. यू कैन pause the video and see it and understand it clearly.
Now, we can write each sentence in different past tenses. कितने तरह के tenses हमने पढ़े? हमने past tense कितने तरह के पढ़े? तीन तरह के पढ़े. एक हमारा है simple past tense, second is your past continuous tense, and third is your past perfect tense. Write down the formulas of all these three tenses on a separate sheet of paper and keep it next to you. एक paper में इन तीन चीजों के simple past tense के, past continuous tense and past perfect tense के formula लिखिए और side में रखिए. उसके बाद ट्राई टू आइडेंटिफाई सिंपल पास्ट टेंस में सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में सब्जेक्ट वाज या वर आईएनजी फॉर्म, क्योंकि कंटिन्यूअस में आईएनजी फॉर्म ऑफ वर्ब आएगा फॉलोड बाय ऑब्जेक्ट. पास्ट परफेक्ट टेंस में सब्जेक्ट फॉलोड बाय हैड फॉलोड बाय वी थ्री फॉर्म ऑफ द वर्ब फॉलोड बाय ऑब्जेक्ट. So, I ate food yesterday. I was eating my food yesterday when the doorbell rang and I had eaten my food yesterday. Write the formulas, keep it on a piece of paper next to you and attempt the next two. You will find it very easy. Now, past simple mein, he folded all the clothes. Past continuous, he was folding all the clothes. Jahan par bhi continuous aayega, fold ho jata hai, folding. Past perfect mein, he had. Hamesha yaad rakhiye, past simple mein folded, past continuous mein was folding. And past perfect mein had folded. The word had will always come in past perfect. And the word was will come in past continuous followed by ing form of the verb. Okay? Now worksheet 3 aap karenge. I have written the answers here. You can go through it. Hots and VBQs also are done for you. You can refer to it. So with this, we come to the end of your past tense chapter also. If you like my channel students, please like, share and subscribe कीजिए. Notification button को on रखिए ताकि next video जब डालू आपका book का आपको notification मिल जाए और आप उससे पढ़ सकते हैं. Thank you very much students. Please subscribe.